पैर छोटा बड़ा है ना, ढीला। लूज रखिएगा एकदम। लूज। लंबी सांस लीजिए, लंबी सांस, छोड़िए। लूज, ढीला, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। लूज, सीधा सीधा। लूज, एकदम ढीला। लूज, ढीला। कहाँ पे दर्द है? कमर में कोई दिक्कत नहीं है ना आपको? दुखती है। अच्छा, कमर में कब से है दर्द? कमर में कब से है? सब साथ में दर्द होता है, यहाँ दर्द ज़्यादा होता है, नीचे तक दर्द आता है। धीरे धीरे। हाथ नीचे रखिए, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। लूज, एकदम ढीला। हरे राम रे। बस, ठीक है। लंबी सांस, छोड़िए। लूज, लूज, ढीला। नीचे आइए, थोड़ा सा नीचे आइए। और बस एक हाथ गर्दन पे रखिए, गर्दन पे। लूज, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। लूज, लूज, ठीक है। चेक कर लंबी सांस, छोड़ो, ढीला। एक लंबी सांस, छोड़िए।
जल्दी आना यार, सब बैठे हुए हैं। छोड़िए एकदम लूज, रिलैक्स, लूज, पीछे सीधा पैर है, सीधा एक पैर, एक और सीधा पैर है, आउट है, आउट है, पैर आउट है, आउट, ठीक है, इधर, पैर को इधर है, इधर है,